मैं रेगुलर के एग्जाम दे रहा था। एग्जाम में बैठे बैठे और रात हो गई और जैसे ही निकला एकदम अंधेरा था और सोचा क्या करूं। मैं चल दिया, ऑटो पकड़ के एकदम घर की ओर चल दिया। रास्ते में बहुत ज्यादा ठंडा लग रहा था। पटना जंक्शन की ओर। इसे देखो, ये कौन सी मिठाई है? अगर मिठाई को बता सकते हैं तो वो बिहार के लोग होंगे और पटना के लोग। जरा बताना कमेंट में। पटना जंक्शन का ऐसा कुछ नजारा था और हनुमान मंदिर रात का शानदार नजारा था, बहुत ही अच्छा लग रहा था। और पटना जंक्शन भी देख सकते थे, बहुत अच्छा लग रहा था। फिर घर की ओर चल दिया। रात को 10 बजे करीब में पहुंचा और ये है मेरा खाना आज का। और वीडियो कैसे लगा? तो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट करना और मिलते हैं अगले वीडियो। तब तक के लिए जय।